Audio Jungle. हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग। तो आज हम करने वाले हैं पोको F1 मोबाइल की अनबॉक्सिंग। तो आप लोग देख सकते हैं ये है पोको बाय Xiaomi लिखा है। ये पोको F1 का बॉक्स है, रिटेल बॉक्स। ये ग्राफाइट ब्लैक है, एडिशन है, 664 GB और 6 GB का रैम है इसके। तो इसके बॉक्स के ऊपर आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है स्नैपड्रैगन 845 है, लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी सिस्टम है, AI डुअल कैमरा है और 4000 mAh का बैटरी है। ये 4 मेन डिटेल्स दिया गया है बॉक्स के ऊपर। यहाँ पर 6 GB 64 GB लिखा है और कलर ब्लैक है और ये मेड इन इंडिया डिवाइस है, आप लोग देख सकते हैं। ये बॉक्स का कलर बहुत बढ़िया है, कुछ गैलेक्सी नोट 9 जैसा है। येलो कलर का पोको लिखा है और बाकी बॉक्स येलो और ब्लैक से डिज़ाइन किया गया है। तो दोस्तों ये है पोको फ़ोन, पोको का F1 जो फ़ोन है आप लोग देख सकते हैं। इसका डिज़ाइन बहुत बढ़िया है, थोड़ा आईफोन 10 जैसा डिज़ाइन है ऊपर का, लेकिन नीचे एक चीन है। तो ये पूरा का पूरा बेजललेस नहीं है, लेकिन डिज़ाइन बहुत बढ़िया है। तो मैं दोस्तों आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ कि इसके बॉक्स के अंदर क्या मिलेगा आप लोगों को। तो बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले आप लोगों को दिखाई देगा यहाँ पर एक येलो कलर का छोटा सा और एक बॉक्स है, जिसके अंदर आप लोगों को मिल जाएगा ये TPU केस। ये जेली TPU केस है, थोड़ा लूज़ है, पूरा का पूरा टाइट नहीं है बॉडी के साथ। तो ये केस थोड़ा लूज़ होता है फ़ोन के साथ। इसके अलावा इसके अंदर थोड़ा बुकलेट टाइप का आप लोगों को मिल जाएगा, जिसमें वारंटी इन्फॉर्मेशन और थोड़ा डिटेल्स दिया गया है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। और बॉक्स के अंदर आप लोगों को मिल जाएगा ये चार्जर, ये पोको ब्रांडिंग वाला चार्जर है, आप लोग देख सकते हैं। और ये एक फास्ट चार्जर है, क्विक चार्ज 3.0 इस पे सपोर्ट करता है। ये 18 वाट चार्जर है, मतलब 9 वोल्ट 2 एम्पियर का। इसके अलावा आप लोगों को टाइप C वाला USB केबल भी मिल जाएगा, जो कि बहुत ही बढ़िया है। बहुत सारा कंपनी अभी भी 20,000 के रुपया में टाइप B दे रहा है, जैसे सैमसंग को ही देख लीजिए। लेकिन Xiaomi यहाँ पर टाइप C यूज़ कर रहा है और एक फास्ट चार्जर भी दे रहा है फ़ोन के साथ। और ये आप लोगों का सिम इजेक्टर टूल। तो यही था बॉक्स में, इससे अलावा एक्स्ट्रा कुछ नहीं मिलेगा आप लोगों को बॉक्स के अंदर। तो फिर आप लोगों को मिल जाता है ये फ़ोन, ये जेली केस, ये चार्जर, ये USB टाइप C पोर्ट, एक सिम इजेक्टर टूल। बस यही सब आप लोगों को मिल जाएगा। तो मैं ऑलरेडी फ़ोन को ऑन कर चुका हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ कि इसका फ़ोन दिखने में कैसा है और फ़ोन में क्या मिल जाता है। आप लोग देख सकते हैं वहाँ पर इंफ्रारेड सेंसर का लाइट जो आ रहा है, ये बहुत ही फास्ट है। अगर मैं फेस दिखाऊँ तो बहुत जल्दी खुल जाता है। ये आप देख सकते हैं बहुत जल्दी खुल गया, क्योंकि ये इंफ्रारेड सेंसर वाला फेस अनलॉक है, तो ये बहुत फास्ट है। इसके ऊपर मैं एक ग्लास प्रोटेक्टर भी लगा दिया। ये देखिए आप लोग, इंफ्रारेड सेंसर यहाँ पर है, ऊपर में लाइट मार रहा है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर जो है ये है इंफ्रारेड कैमरा और ये है सेल्फी कैमरा, और ये बीच में है हमारा जो ईयरपीस है, और इस साइड पे सेंसर है, ब्लिंक कर रहा है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर इंफ्रारेड सेंसर है, ये बहुत ही फास्ट है। एक बार मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए ओपन हो गया। बहुत जल्दी काम करता है और बहुत ही एक्यूरेट है। तो फ़ोन का डिज़ाइन मैं थोड़ा बता देता हूँ। राइट साइड पे आप लोगों को मिल जाएगा वॉल्यूम बटन, पावर ऑन ऑफ बटन। नीचे की तरफ आप लोगों को 2 स्पीकर ग्रिल दिखाई देगा, लेकिन इसके अंदर एक है माइक्रोफोन लेफ्ट वाला और राइट वाला है स्पीकर। बीच में है टाइप C USB पोर्ट। लेफ्ट साइड में सिर्फ आप लोगों को मिल जाएगा हाइब्रिड सिम स्लॉट, जिसके 2 सिम यूज़ कर सकते हैं या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड यूज़ कर सकते हैं। ऊपर में आप लोगों को मिल जाएगा हेडफोन जैक, एक एक्सटर्नल माइक्रोफोन का पोर्ट है, और पीछे है इसका 2 कैमरा 12 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल, फिंगरप्रिंट सेंसर, पोको का ब्रांडिंग है, और ये फ्लैश है। इसके अलावा आप लोगों को कुछ नहीं मिलेगा। ये जो दिखता है ये थोड़ा मेटल दिखता है, लेकिन ये एक्चुअली प्लास्टिक है इसका बैक, और इस फोन का प्लास्टिक भी बहुत ड्यूरेबल है। और सामने आप लोगों को मिल जाएगा 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। ऊपर में आप लोग देख सकते हैं ये नॉच है
और नीचे थोड़ा चीन है। तो यही था इसका बॉडी का ओवरव्यू। तो इस फ़ोन के अंदर आप लोग को हार्डवेयर में जो मिल जाएगा वो है स्नैपड्रैगन 845 का प्रोसेसर है इसके अंदर। और कैमरा बाकी सब कुछ जो भी है वो कॉमन देखने में पूरा का पूरा एकदम Xiaomi का अलग फ़ोन के जैसा, मतलब और भी जो फ़ोन है उसके जैसा ही मिल जाएगा आप लोगों को। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये MIUI 10 बेटा है पोको F1 डिवाइस और ये चल रहा है Android 8.1 ओरियो में। ये मैं नोवा लॉन्चर दिखा रहा हूँ इसलिए आप लोग देख नहीं सकते, लेकिन इसके अंदर MIUI लॉन्चर का थोड़ा डिफरेंट वर्जन है, वो है पोको लॉन्चर, जिसमें आप लोगों को स्टॉक एंड्रॉयड जैसा एक यहाँ पर एक मतलब मेनू मिल जाता है। उसके अंदर ज़्यादा कुछ अलग नहीं है, बाकी सब कुछ MIUI का जैसा होता है वैसा ही है। ये थोड़ा कैमरा ऐप मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। यहाँ पर एक AI ऑप्शन है, आप लोग देख सकते हैं। और कैमरा के अंदर ये रियर कैमरा लेंस इस डर्टी आप लोगों को दिखा रहा है। इसका जो मैनुअल मोड है वो फुल मैनुअल है। आप लोगों को फोकसिंग का, ISO का, वाइट बैलेंस सब कुछ का मैनुअल मोड मिल जाता है। एक बार फ्रंट कैमरा भी मैं दिखा देता हूँ। ये फ्रंट कैमरा है और इसमें कोई फ्लैश नहीं है, लेकिन अगर आप फ्लैश ऑन कर देते हो तो इसका जो स्क्रीन है वही फ्लैश के जैसा काम करता है। और इस फ़ोन के अंदर आप लोगों को 6 GB का रैम मिलता है, तो जो प्रोसेसिंग पावर है वो बहुत ही फास्ट है। मैं S9 भी इंस्टॉल किया, ये जो काम करता है बहुत फास्ट काम करता है। इसके अलावा इसका जो कैमरा टू API है वो भी इनेबल्ड है, तो बहुत फास्ट कैमरा भी काम कर रहा है। और गूगल कैमरा भी आप लोग इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था पोको F1 का ओवरव्यू, आप लोग देख सकते हैं। मैं इसका कैमरा रिव्यू भी पोस्ट करूंगा बहुत जल्दी, तो चैनल में बने रहिए ऐसे ही अनबॉक्सिंग वीडियो देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और जो बेल आइकन है वो दबा दीजिएगा, तो मैं जब नया वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड करूंगा आप लोगों को सबसे जल्दी मिल जाएगा नोटिफिकेशन। बहुत ही जल्दी मैं Vivo V11 Pro का भी अनबॉक्सिंग वीडियो करने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।